22 इंच। उम्र कितनी है? 2.5 महीने। ये कौन से ब्रीडर का बच्चा है? ये अली भाई बस आपको खुद को पता होगा, जो नंबर 1 ब्रीडर है समंदर। अच्छा माशाल्लाह। उसका बच्चा है। उम्र हो गई इसकी 2.5 महीने। जी कान हो गया 22 इंच। जी हाँ। ये भी माशाल्लाह रिकॉर्ड है, 2.5 महीने में 22 इंच कान। हाँ हाँ। छोड़ो वजीर भाई जरा बच्चे को। छोड़ दूं? जी जी छोड़ें जरा, चले ना, कहाँ जा रही। छोड़ते बरा